Assalamu alaikum dear students, I am Maria Clark and I'll be teaching you English today. Fine, and we are going to learn plurals today, but with ES. We have learned plurals with S. हम S के साथ plurals कर चुके हैं, but we are going to learn plurals with ES today. We will add ES to make the nouns plural. And as you all know, today is Monday, 7th September 2020. So let's recall first the plurals with S. So do you remember what is singular and plural? पहले इसे revise करते हैं. As you all know that singular are the single nouns, only one person, place, animal or thing. अगर कोई चीज़ one है, only one, तो फिर that is called singular. And if something is more than one, if we have more than one, so we call it plural. Like, as you can see, in this picture, there is only one wagon. And so we said the wagon is red and yellow. And as you can see here, there are two wagons, more than one. And these wagons are yellow and green. Fine. So these were two. ये दो थी, इसलिए we said wagons. S. We added S with wagon to make it plural. And you remember that I've told you that we make plurals by adding S to the words. बहुत सारे words ऐसे होते हैं जिनमें हमें सिर्फ और सिर्फ we just add S. We only add S to make them plural. हमें plural बनाने के लिए उन्हें उसमें सिर्फ और सिर्फ S add करना होता है and that makes the plural. ठीक, अब हम कुछ examples देख लेते हैं ताकि हमें ये चीज़ और क्लियर और क्लियरली रिकॉल हो जाए. ठीक है, अब जैसे यहाँ शू, देर इज़ ओनली वन शू. कैन यू काउंट द शू? यस, दिस इज़ ओनली वन. एंड एज यू कैन सी हेयर, देर आर मोर देन वन, सो वी विल से शूज. विल से शूज, वी कैन से देर आर कलरफुल शूज. एंड दिस इज़ अ ब्राउन शू, ओनली वन शू. And as you can see, this is a ball, only one football. So we can say this is a football. But as you can see, in plural, there are more than one. There are many balls. We can say there are many balls. We just added S to balls. हमने ball में S add कर दिया, that's it. And it made it plural, और उसने उसको plural बना दिया S ने. As you can see here in third example, it is a car. And you can say these are cars. ये cars हैं. Fine, because these are more than one, क्योंकि ये one से ज़्यादा हैं. Now let's see, this is a clock. And these are four clocks. We just added S to make it plural. Fine. Again, we have spoon. I eat with a spoon. मैं spoon से खाता हूँ या खाती हूँ. And spoons. There are four spoons. We can say there are four spoons. Now, here is a cup. And you can say there are two yellow cups. To make it plural, we'll just add S to it. Fine. We have recalled the previous lesson. अभी हमने ये previous lesson recall किया. Now, let's move to today's lesson. अब for today's lesson, you must remember that for some words, we have to add ES. But how do we know that we have to add ES in these words? Here is a hint. यहाँ पर आपके पास hint है. Hint क्या है कि if you have the word that ends in ch, sh, s, double s, x
और जेड, अगर कोई वर्ड इन वर्ड्स पर इन लेटर्स पर एंड होता है तो वी हैव टू ऐड ES, हमें ES ऐड करना होगा अगर कोई वर्ड इन लेटर्स पर एंड होता है. जैसे हियर इज एन एग्जांपल, वन ऑस्ट्रिच. व्हाट कैन यू सी हियर? ओनली वन ऑस्ट्रिच, यहाँ पर खाली वन ऑस्ट्रिच है, ठीक है. एंड एज यू कैन सी हियर देर आर मोर देन वन, यहाँ पर एक से ज़्यादा हैं. टू ऑस्ट्रिचेस, नाउ वी एडेड ES टू मेक इट प्लूरल, ऑस्ट्रिचेस, टू ऑस्ट्रिचेस. फाइन, यू विल बी मोर क्लियर व्हेन यू सी मोर एग्जांपल्स, ठीक है. यहाँ पर अगर हम और एग्जांपल्स देखेंगे तो हमारा कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएगा. फाइन, लेट्स सी दीज एग्जांपल्स फर्स्ट. एग्जांपल्स देखते हैं कि हम इन वर्ड्स के प्लूरल कैसे बना सकते हैं. अब देयर इज अ फर्स्ट वर्ड दैट इज बस. And as you can see, the ending word, ending letter is S. The bus ends in S. Bus का जो last letter है वो S है. तो we will add ES to make it plural. अब देखिए, हमने bus के साथ we added ES to make it plural. ठीक है, one bus थी. अब यहाँ पे there are more buses, so we added ES to make it plural. In the same way, there is beach. Beach ends in CH. ठीक है, CH. तो it means if we want to make beach plural, so we have to add ES. ES to make it plural. Fine. Let's see another example. Box. Box. Now box ends in X, and we know that if the word ends in X, we add ES to make it plural. So let's make it plural by adding EX. हमने इसको plural बनाया, इसमें क्या add कर दिया? EX. अच्छा, अब next we have church. Again this word ends in CH. So what we are going to do? We are going to add ES to make it प्लूरल. हमने इसमें ES ऐड किया और ये प्लूरल बन गया. अगेन वी हैव बुश. अब बुश एंड्स इन SH, एंड वी नो इफ द वर्ड्स एंड इन SH, CH, X, S, Z, सो वी ऐड ES टू मेक इट प्लूरल. सो वील मेक इट प्लूरल बाय एडिंग ES, बुशेस. Now which, ठीक है, which also ends in CH. ठीक है, यहाँ पर दोबारा से ये CH पे एंड हो रहा है, तो अब हम क्या करेंगे? अगेन वी आर गोइंग टू ऐड ES इन दैट. जब हमने इसमें ES ऐड किया तो ये क्या बन जाएगा? प्लूरल बन जाएगा, witches. नेक्स्ट वी हैव डिश. डिश also ends in SH. And we are going to add ES in that. ES add करेंगे और it will be a plural. Dishes. ठीक है, one more than one dishes. एक dish और ये more than one, एक से ज़्यादा. Now we have on next slide page number 21 of junior English. आपने page number 21 करना है junior English का. And that has the same exercises जो अभी हमने पढ़ा है, उसी से related exercise है. Let's see it clearly. Exercise A. पहले हम exercise A देखते हैं, उसमें हमें क्या करना है. अच्छा, यहाँ पर all these words, अभी हमने आपसे कहा, जैसे मैंने आपको समझाया SH, CH, X, ठीक है. All these words are ending in those letters जो भी अभी मैंने आपको बताए SH, X, S. तो उन words के साथ जो इन letters पर end होते हैं we add ES. हम ES add करते हैं. अब हम क्या करेंगे? We will write the answers
एंड वी विल मेक देम प्लूरल बाय एडिंग ई एस. हम सिंपली इन्हें प्लूरल बनाएंगे. किस तरह से? वी विल जस्ट ऐड ई एस. हम सिर्फ और सिर्फ ई एस ऐड करेंगे और वो प्लूरल बन जाएगा. यहाँ देखिए वन बुश, सो फोर. फोर क्या होंगी? बुशेज. फोर क्या हो जाएंगी? बुशेज. इसी तरह से वन वॉच. वन वॉच, एक वॉच. एंड सिक्स. अब सिक्स इज मोर देन वन. सिक्स मोर देन वन है ना, तो इट विल बी सिक्स वॉचेज. अगेन वन कोच. वन इज सिंगुलर. एंड टू, टू कोचेज. टू क्या हो जाएंगे? कोचेज. ठीक है. यू हैव टू कंप्लीट दिस एक्सरसाइज इन द सेम वे बाय एडिंग जस्ट ई एस. फाइन. After that you have exercise B on the same page. Okay, now let me help you with exercise B. Exercise A, I have given you some examples. I have told you how can you do that. Now let's see exercise B. I'll help you with it. मैं आपकी इसमें पूरी से help करती हूँ अच्छी तरीके से और ताकि आप easily ये कर पाएँ. First is the watchmaker sold many different clocks and अब एक चीज़ आपने माइंड में रखनी है. द वर्ड्स आर गिवन हेयर. ये सारे वर्ड्स हैं इन्हीं वर्ड्स को जिनके अभी अभी हमने प्लूरल बनाए हैं इन्हीं वर्ड्स को यूज़ करके यू हैव टू फिल दीज ब्लैंक्स. ठीक है. जो आपने अभी प्लूरल्स बनाए हैं वही आपने इन प्लूरल्स को आपने इन ब्लैंक्स में ऐड करना है, ब्लैंक्स में फिल करना है. वही सेम प्लूरल्स यू आर गोइंग टू यूज़. अब देखिए वॉच मेकर जो है वो उसने सेल की, ही सोल्ड मैनी डिफरेंट क्लॉक्स. अब वॉच मेकर क्या बनाएगा? क्लॉक्स. और उसके साथ ऑब्वियसली ही इज़ गोइंग टू मेक वॉचेज. सो वी विल गो, वी आर गोइंग टू राइट वॉचेज हेयर. फाइन. यू कैन एक्सटेंड द ब्लैंक. आप अपनी ब्लैंक को ऐसे स्केल के साथ, रूलर के साथ एक्सटेंड कर लीजिएगा. फाइन. देर वर लॉट्स ऑफ स्ट्रॉबेरीज ऑन द डैश. अब यहाँ पर मोस्टली जो है वो स्ट्रॉबेरी प्लांट के लिए स्ट्रॉबेरी बुश भी यूज़ होता है. ठीक है. तो हमने यहाँ पर एक वर्ड देखा था बुशेस. ठीक है, फर्स्ट वन. तो हम स्ट्रॉबेरी प्लांट के साथ यहाँ पर क्या यूज़ कर सकते हैं? बुशेस. ठीक. इसी तरह से मैनी डैश हैव अ टॉल टावर. अभी हमने चर्च का प्लूरल बनाया था एंड दैट वॉज चर्चेज. सो वी आर गोइंग टू राइट चर्चेज हेयर. ठीक है. इसी तरह से नेक्स्ट नंबर फोर, जेनेट ड्रॉप्ड द डैश ऑन द फ्लोर. जेनेट ने फ्लोर पर क्या गिराया होगा? ऑब्वियसली डिशेस. ठीक है. डिशेस उससे गिर गई. जेनेट ड्रॉप द डिशेस ऑन द फ्लोर. ठीक है. नाउ नेक्स्ट वी हैव द मैन यूज्ड फॉर डैश टू लाइट द फायर. अब मैन ने क्या यूज़ किया आग लगाने के लिए, आग जलाने के लिए? टू लाइट द फायर. ऑब्वियसली मैचेस, मैच स्टिक्स. हम माचिस को इंग्लिश में मैच स्टिक्स कहते हैं ना. ठीक है. टू डैश टुक द पार्टी टू टाउन. अब दो डैश, अब कौन हैं दो? दो कोचेस टुक द पार्टी टू टाउन. फाइन. इसी तरह से जोसेफ गॉट द डैश टू क्लीन हिज शूज. अच्छा, अब व्हाट डू यू नीड टू क्लीन द शूज? ऑब्वियसली ब्रशेज. सो वी विल राइट ब्रशेज इन द ब्लैंक. एमा वॉज गिवन टू डैश ऑफ चॉकलेट्स. अब उसको क्या मिले होंगे चॉकलेट्स के? टू, यस राइट, बॉक्सेस. एड्रियन नंबर नाइन, एड्रियन बॉट अ टिन ऑफ डैश एंड अ पॉट ऑफ क्रीम. अब एड्रियन लाया, क्या लाया? एक टिन लाया. किसका? अभी हम देखते हैं. एंड अ पॉट ऑफ क्रीम. और साथ में क्या लाया? टिन ऑफ क्रीम. तो क्या लाया? ही ब्रॉट अ टिन ऑफ पीचेस. वो पीच टिन लाया. इसी तरह से नंबर टेन है, सम डैश थ्रो लाइट अ लॉन्ग वे. अब यहाँ पर देखिए कुछ टॉर्चेस, कुछ डैश यहाँ पर लिखा है, तो ऑब्वियसली यहाँ आएगा टॉर्चेस जिनकी लाइट दूर तक जाती है. थ्रो लाइट,
लॉन्ग अलॉन्ग वे, वो अपनी लाइट उनकी दूर तक जाती है. फाइन, ठीक है. सो यू, आई हैव हेल्प्ड यू विद दैट. यू हैव टू कंप्लीट दिस पेज, पेज नंबर 21 ऑफ जूनियर इंग्लिश, ठीक है. एंड कीप इन माइंड दैट वी हैव टू यूज एस टू मेक प्लूरल्स, बट इफ द वर्ड ends in specific letters that I've told you, like sh, ch, x, s, z, so we have to add es to make them plural. Okay, then I hope you will now know the use of singular and plural and where to use s and es, and you will use them correctly now. Theek hai, thank you for your time. Allah Hafiz.